भी लगाएंगे। देखो मैं तुम्हें मैट्रिक्स बता रहा हूँ, बड़ा सिंपल खेल। दो लोग दौड़ रहे थे, ठीक है, दो लोग दौड़ रहे थे, एक आदमी जीत रहा था, ऑब्वियस था जीत रहा था, पूरी दुनिया को दिख रहा था जीत रहा था। दूसरे से देखा नहीं गया, दूसरे ने क्या किया, दूसरे ने मतलब जो बाकी लोग थे जिन लोगों से जीतते नहीं बन रहा था, उन्होंने क्या करा, पैसा तो बहुत है ना बम्पर, तो उन्होंने बॉट लगवा दिए। अब क्या हो गया, जब बॉट लगवा दिए तो बॉट लगवाने से ये हो गया और बोल दिया बॉट लग गए, बॉट लग गए बॉट। तो इससे क्या होगा कि ये मैट्रिक्स बन जाएगा कि लाइव वॉचिंग तो कोई पैरामीटर ही नहीं होता, क्योंकि लाइव वॉचिंग तो फेक होती है, बॉट लगवा दी जाती है। फिर क्या होगा, फिर ये होगा कि एक समय के लिए सबकी वॉचिंग झूठी है, सबकी वॉचिंग तो हो, ऐसा थोड़ी ना होता है।